हेलो फ्रेंड्स, मैं भाई नहीं आप देखते हैं DStyles। तो फ्रेंड्स, आज मैं खेलने वाला हूँ सबवे सफर, क्योंकि मैंने आपको बताया था मेरे दो भाई है, उन्होंने चैनल क्रिएट किया है और वो दोनों भी गेमिंग वीडियो बना रहे हैं। तो मैंने सोचा व्हाई नॉट मी ऑल्सो। तो आज मैं बनाने वाला गेमिंग वीडियो। तो सबवे सफर पे मेरा टारगेट है 1000 कॉइन्स लेना। तो अभी मेरे पास है 4729, मेरे को चाहिए 5729। इतना छोटा टारगेट इसलिए फ्रेंड्स क्योंकि मैं 5 साल के बाद खेल रहा हूँ ये गेम। और उसके बाद क्या है ना कि पहले भी मैं जब खेलता था ना तो इतना एक्सपीरियंस नहीं था, क्योंकि मैं बच्चा था तो 2 सेकंड में आउट हो जाता था। तो फिलहाल तो खेलना स्टार्ट करते हैं। एक मैच में अगर 300 में मिल जाए तो मैं तो बहुत खुश रहूंगा। ऊपर चल रहा हूँ मैं। फ्रेंड्स, आप सोच रहे होंगे ऐसे गेम्स पे वीडियो बना रहे ये पागल है क्या? मतलब ऐसे गेमिंग वीडियो हमें कैसे ग्रैनी और फिर फ्री फायर पबजी ऐसे गेम्स बनाना चाहिए। लेकिन फ्रेंड्स, वो सब गेम है नहीं इसमें, मतलब डाउनलोड करूंगा मैं। फिलहाल फर्स्ट बार है तो मैंने सोचा इसी गेम से स्टार्ट करेंगे, क्योंकि ये भी वैसे बच्चों वाला गेम नहीं है। इसको बड़े लोग भी खेलते हैं और बहुत मुश्किल भी होता है इसको खेलना इजी होता है, जीतना बहुत मुश्किल। हाँ, ये उन गेमों में से है जिसका वो नहीं देखा है किसी ने, एंड नहीं देखा है किसी ने। तो 120 कॉइन्स आ गए हैं। तो 4390 और मेरे को करना है 5327 मिलेगा। 150 हो गए फ्रेंड्स। कॉइन मैग्नेट ये अच्छा है। अरे अभी मैं मरने वाला था। 187, 192, 95। फ्रेंड्स, अब देखना जादू। मैं ऊपर हूँ फिर भी ऊपर भी आते हैं इसमें। टू 42 आ गए हैं। टू 85, 320 आ गए हैं। बहुत बड़ा बन रहा है वीडियो। फ्रेंड्स, मुझे विश्वास नहीं हो रहा मैं इतना अच्छा खेलता हूँ। और 416 आ गए। ये फायदा है मैग्नेट का, इतने सारे एक साथ आ जाते हैं। तो 534 आ गए और अभी इसमें तो बहुत ज्यादा कॉइन आ जाएंगे मेरे पास। $587। अगर एक ही बार में 1000 आ गए, अरे नहीं आए, चल ठीक है। न्यू हाई स्कोर बन गया। तो 4729 थे और ओ फ्रेंड्स, 1000 कॉइन्स ऐसे ही मिल गए मेरी मेहनत की वजह से। वाओ फ्रेंड्स, कितनी जल्दी खत्म हो गया एक ही बार में। मैं तो हैरान हूँ फ्रेंड्स। ओके फ्रेंड्स, तो थैंक यू, बाय बाय।